हाय एवरीवन, यू वाचिंग फॉरएवर फिट डाइट रेसिपीज। तो आज हम सीखने जा रहे हैं, हर किसी को बीमारी हो जाती है, सर्दी जुकाम खांसी हो जाता है, फीवर हो जाता है, परेशान हो जाते हैं। तो ये रेसिपी आप सभी लोगों के लिए, अगर ऐसी प्रॉब्लम से परेशान हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पानी ले लेंगे। यहाँ पर 1 कप मैं पानी ले रही हूँ। यहाँ पर आप मुझे इनरोल कर सकते हैं मेरी वेबसाइट के ज़रिए www.foreverfitdeepika.com पे। तो मैंने पानी को ढक के रख दिया। जब तक उबल रहा है तो यहाँ मैं ले लेती हूँ 1 इंच अदरक का टुकड़ा। जस्ट इसको आप पील कर लीजिए। उसके बाद वॉश करने के बाद इसकी पीसेस हम कट करके डाल देंगे। जैसे ही मौसम चेंज होता है वैसे ही हम बीमार हो जाते हैं। हर कोई बीमार हो जाता है, समझ नहीं आता है कि क्या करें। सीधे हम डॉक्टर के पास भागते हैं। तो घरेलू चीज़ें भी हैं हमारी किचन में जिसको हम पी करके ठीक हो सकते हैं। तो ये हमारा काढ़ा जो है हमारी बीमारियों से मुक्ति दिलाएगा। यहाँ 1 इंच टुकड़ा मैं अदरक का डाल देती हूँ, जिंजर का। और जस्ट जब तक उबलता है तो आप मुझे फेसबुक पेज पे देख सकते हैं, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए। कहीं भी गुम हो जाते हैं तो फॉरएवर फिट दीपिका यादव से सर्च करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ मैंने ले रखी है कच्ची हल्दी। इसके बेनिफिट्स जानने के लिए यू कैन फॉलो मी ऑन माय फेसबुक पेज। तो बस यही करेंगे। फ्रेश हम लेंगे, अपनी जिंजर लिया था, फ्रेश हम लेंगे टर्मरिक। इसको हम पील करने के बाद धो लेंगे। वॉश करने के बाद हम इसको डाल देंगे पानी के अंदर जो हम काढ़ा बना रहे थे। तो बस ये हमारा पानी, अदरक का जो पानी है, जिंजर वाटर है, जो रेडी हो गया है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे अपनी फ्रेश टर्मरिक। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम जब भी काढ़ा पी रहे हैं थोड़ा सा आपको टेस्ट में अलग लगेगा, बट जैसे ही आप यूज टू हो जाएंगे इस काढ़े के लिए तो आपको कभी भी आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उल्टा आपकी इम्यूनिटी बूस्टअप होएगी, आप किसी तरह की बीमारियों से भी बच पाएंगे। हर कोई परेशान रहता है कि हम क्या करें, कैसे करें, क्या खाएं क्या नहीं खाएं। तो ये ज़रूर खाएं। काली मिर्च ले रखी है मैंने 4 से 5, दालचीनी 1 टुकड़ा, लौंग ले रखी है 3 से 4। यहाँ मैंने एक बड़ी इलायची ले रखी है। इन सारी चीज़ों के एक साथ हम देंगे पकने। और बस आपको जो ये बॉईल आ जाएगा, बॉईल होने के लिए कम से कम 2 मिनट आपको वेट करना पड़ेगा। बीच में आप चाहें तो हिला सकते हैं। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, बहुत ही मज़ेदार लगेगा ड्रिंक आपको ये। फर्स्ट टाइम आपको लगेगा कि आप बहुत जल्दी जल्दी फ्रेश हो रहे हैं, तो परेशानी की बात नहीं है। देखिए इसका कलर चेंज होने लगा है। ये मसाले की जो चाय कह लीजिए, ये काढ़ा कह लीजिए। यहाँ मैं डाल रही हूँ केसर की कुछ लीव्स, 3 से 4। आप थोड़ा अधिक डाल सकते हैं अगर ठंडी जैसी शहर में रहते हैं तो। यहाँ मैंने 1 टीस्पून टी लीव्स ली है। नॉर्मल जो चाय की पत्ती आती है आप उसको थोड़ा सा डाल दें। अपनी चाय को और खूबसूरत बनाने के लिए, अपनी स्किन पे ग्लो लाने के लिए ये चाय बेहतर है। जो हम मिल्क टी पीते हैं उसको हटाइए और ये चाय पीना चालू कर दीजिए। बीमारियों से बिल्कुल फ्री हो जाएंगे, अंदर से एनर्जी मिलेगी, इम्यूनिटी बूस्टअप होएगी। हर सीज़न में आप फिट रहेंगे, कभी भी आपको बीमार नहीं कहा जाएगा। जस्ट इसको स्ट्रेन कर लीजिए। हमारा जो ये चाय रेडी हो गई है। आप इसे मॉर्निंग में पी सकते हैं। किसी के जुकाम खांसी बुखार हो रहा है तो रात में सोने से पहले ज़रूर दें इसे। यहाँ मैंने डाला थोड़ा सा शहद। आप ऑर्गेनिक हनी लें, बेटर रहेगा। कोशिश करें ये जो चाय पी रहे हैं हम 3 टाइम पिएं दिन में। अगर आपके कोल्ड हो रहा है, फ्लू हो रहा है, खांसी आ रही है, रनिंग नोज हो रही है, हर वक्त आप गले में थोड़ा-सा खिचखिचाहट टाइप की रहती है, तो भी आपको काढ़ा बहुत बेनिफिट करेगा। वेट लॉस तो करेगा ही और इंच लॉस भी करेगा, साथ में आपको इम्यूनिटी बूस्टअप करेगा, बीमारियों से दूर रखेगा। तो आज ही बनाएँ ये, और कैसी लगती है रेसिपी ज़रूर मुझे बताइएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग फॉरएवर फिट डाइट रेसिपीज़। रॉक करिए, दुनिया में छाइए और बता दीजिए कि अब हम बीमारी से बिल्कुल लड़ सकते हैं। फिट रहिए, खूबसूरत रहिए। लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग फॉरएवर फिट डाइट रेसिपीज। डू फॉलो मी ऑन माई फेसबुक पेज।